भाई मज़ा आ रहा है यार। और एक बार ये चेक करो भाई, वेलकम टू कलसू भाई। भाई साहब लेन चेक करो गाइस, एक नंबर। व्हाट्सअप राइडर्स, हेलो एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो देखो आज का वाला राइड कहाँ से स्टार्ट हो रहा है। ये है भाई, ये रोड कौन सा है बताओ पहले। कलसू भाई। पूरा का पूरा रोड ही ऐसे है, लाइक कॉर्नर। बस रोड की कंडीशन थोड़ा थोड़ा ख़राब है, उतना हमको देख के चलना पड़ेगा। और आज के वाले वीडियो में होने वाला प्योर साउंड कॉर्नरिंग और एड्रेनालाइन, प्योर एड्रेनालाइन। ठीक है, इसमें एक्रोपोइक R9 एग्जॉस्ट, इसमें एक्रोपोइक R1 एग्जॉस्ट। ओल्ड जो पुराने व्यूअर्स हैं उनको पता है, न्यू व्यूअर्स के लिए ये बात हो रही है। आज के वाले वीडियो में सोनू भाई को मैं टक्कर देने वाला हूँ। और वो कैसे, ये देखो दिख रहा है क्या भाई, मैंने फ्रंट फोक जो डाउन कर दिया है इसके वजह से। और एक चीज़ हो गई, इसमें अपोलो अल्फा H1 थे ना, वो चेंज हो के अब MRF के टायर आ गए। देखो ग्रिप तो यहाँ तक है, मतलब कॉर्नरिंग में तो गजब है। और ठीक है, बाकी कान में हेडफोन पहन लेना और लेट्स हिट द रोड। और ये पूरा का पूरा रोड ही ऐसा है, और बीच बीच में बहुत गंदे पैच है यार, तो हमको थोड़ा संभाल के चलना पड़ेगा। और सोनू भाई देखो आगे, देखो गाइस आगे। आप लोगों को तो पता ही है भाई, कॉर्नर पे मैं पीछे रहता हूँ। भाई साहब ये खतरनाक था। भाई कॉर्नर तो है, और फर्स्ट टाइम आया हूँ तो मेरे को कुछ इतना आइडिया नहीं है एक्चुअल में रोड कैसे है। देखो बीच बीच में ऐसे भी है। सो कॉर्नर पे भाई गियर अप कर रहा हूँ मैं। आया भाई रुको भाई साहब। ये देखो गंदा, यहाँ पे आराम से भाई साहब। R15 तो आज सुन ही नहीं रही बिल्कुल भी। भाई देखो यार, ये रोड अगर अच्छा रहता ना, मैं अंधाधुंध कैसे भी चलाता बाइक को। ये देखो ये देखो, सोनू भाई क्या भगा रहे यार। बस रोड ऐसे अच्छे रहना चाहिए। वो देखो भाई, वो तो फुल थ्रॉटल खींच रहा है भाई साहब। एक चीज हो रही है यार वैम्प में कि गियर ब्रेक जल्दी से डाउन हो जा रहे हैं, पता नहीं। वाह गंदा रोड। भाई सोनू को एक बार देखो तो यार, कितना खतरनाक तरीके से लीन मार रहे हैं आगे। ये बढ़िया था गुरु, ये देखो भाई साहब, ऐसा गड्ढा नहीं चाहिए यार इतना बढ़िया कॉर्नर पे। स्पीड ब्रेकर है भाई, कौन करता है यार स्पीड ब्रेकर। गंदे रोड है।
भाई गया था अभी बाहर। ये गंदा था भाई, राइट वाला कॉर्नर ही मेरे लिए बहुत, मतलब भाई मेरे को सीखना पड़ेगा राइट वाला। ये देखो है भाई, कॉर्नर तो है भाई साहब। फर्स्ट टाइम एवर इतनी ज्यादा कॉर्नरिंग कर रहा हूँ भाई मैं। बस जो शार्प वाले है ना, मेरे को वहां पे कॉन्फिडेंस की जरूरत है। ये देखो ऐसा गंदा, हाँ फुट रेस घिसते हुए नीचे, फुट रेस नहीं सॉरी। भाई देखो नज़ारे चेक करो, और जिन्होंने भी हेडफोन पहना उनको तो मज़ा ही आ रहा होगा। वो देखो सोनू भाई की कॉर्नरिंग। यस यस आई डिड इट। यार स्टैंड घिस रहा है यार लेफ्ट साइड से। सोनू देख रहा है कि मैं कब उनको ओवरटेक करूंगा, लेकिन हो नहीं रहा भाई मेरे से। देख के भाई मेरी तो बड़ी पट्टी यार, मतलब वो तो देखो भाई, वो तो पीछे हो ही नहीं रहा। खतरनाक रोड है यार। ओ भाई गजब यार रोड। भाई साहब ओ गाइस मेरा हाथ दुखने लगा भाई, इतना गाड़ी को खींचना। भाई आगे ही नहीं आ पा रहा मैं भाई साहब। हाँ ये गया आगे, इसको बोला मैं आगे नहीं आ पा रहा, ये खुद आगे चला गया। गंदा रोड है भाई, यहाँ पे गांव है ना इसके कारण। वैसे इसका फायदा तो हो रहा है, मैंने डाउन किया है ना सस्पेंशन। ये चेक करो गाइस, ये है सह्याद्री, सॉरी कलसू भाई। भाई साहब लेन चेक करो गाइस, एक नंबर। साला इधर बड़ी बड़ी गाड़ियां भी लेन के बाहर आ रही है यार। अब बोलो, हमारा तो छोड़ ही दो। भाई मज़ा आ रहा है यार। और एक बार ये चेक करो भाई, वेलकम टू कलसू भाई। हाँ कलसू भाई ना, वही तो फर्स्ट टाइम आया भाई। लिटरली भाई ऐसा लग रहा है हेवन में आ गया यार। ये चेक करो कलसू भाई में ऐसा वाला वीडियो देखने के लिए मिल रहा है आप लोग को। भाई साहब गजब।
गंदा रोड है भाई, बीच बीच में मैं बाइक भगाने की ट्राई करता हूँ और ऐसा रोड आ जाता है। कहीं पॉज करने का मन ही नहीं कर रहा यार, क्योंकि भाई साहब इतना बढ़िया रोड है। अगर थोड़ा सा रोड अच्छा रहता ना, फिर जो कॉन्फिडेंस आता ना। देखो बीच बीच में मैंने बोला ना रोड अच्छा होता, इसी की बात कर रहा हूँ भाई। हम पता नहीं कितने किलोमीटर आ गए, इतना दूर। हो भाई गजब, इसका कौन से गया है यार। देखो भाई इतना बाइक को खींच रहा, पेट्रोल की डंडी उड़ गई भाई। कलसुबाई पर्वत खतरनाक। लो कितने ज्यादा पहाड़ है भाई इधर, देख तो। देखा आप लोगों ने, यार भाई भरी राइड थी, मज़ा आ गया। कैसा लगा आप लोग को, लोग बता देना यार। और मैंने बता देता हूँ मैं कहाँ तक लीन मारा। मैंने यहाँ तक लीन मारा, इतना अभी बाकी है। वो हम जब प्रो बन जाएंगे, मतलब बहुत एकदम कॉर्नरिंग करने में एकदम नेक्स्ट लेवल पे पहुँच जाएंगे, तब जाके यहाँ तक होगा। ये भी कोई कम नहीं है, ठीक है। ऑलमोस्ट मज़ा आया भाई, बहुत मज़ा आया, बहुत मज़ा आया भाई। मैं तो चेस ही नहीं कर पा रहा। एंटरटेनमेंट हुआ गाइस, आप भी हुए, मेरे को पता है भाई। हाँ वही तो, प्यारे से नज़ारे के साथ इस वीडियो को यही पे एंड करते हैं। बाकी नेक्स्ट वीडियो इस पे आने वाली है, तो इसके लिए रेडी रहना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और मिलते हैं वही वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। बाय बाय। मजा मारा ना, मजा मार